मैम आई डोंट नो कि डबल सॉरी लगी है. आई नीड न्यूज़ बट आई डोंट नो. आई सी दिस न्यूज़ बट आई डोंट. अरे कहना क्या चाहते हो? यस आती है बट मैं बताना चाह रहा हूँ कि मैंने कल न्यूज़ नहीं देखी. क्या आप भी ऐसे इंग्लिश बोलते हैं? अगर हाँ तो फिर सीखिए मेरे साथ. आज मैं आपको सिखाऊंगी ओ वाई मिलकर ऑय की आवाज़ देते हैं. इसका एक्शन है ऑय ऑय. आइए सीखते हैं कुछ शब्द मेरे साथ. बॉय, टॉय, इंजॉय, जॉयफुल, एंड ऑय.